Hello everyone. So those students who are online, please say hi in the chat window so that you can start today's session. Quickly, good morning to everyone. Hi Jyoti. So we were planning to take today's session on whiteboard, but then at that moment I decided that it's better to take morning session today on laptop, through digital pad, and then we'll take the evening session on the whiteboard again, right? So in the evening also today we have data structures, and in morning again we have data structures. So aaj morning aur evening mein dono classes aapki data structures ki hain. And in the last class we discussed about the merge sort algorithm. Humne last class mein merge sort algorithm ke bare mein discuss kiya tha. In the merge sort algorithm, I've given you the algorithm, but I've not given you the recursive relation for finding out the time complexity of the merge sort algorithm. So we'll see the time complexity of the merge sort algorithm here today in this session, how to find the time complexity of merge sort algorithm. And we will also see the quick sort algorithm. Today, we have a quick sort algorithm and merge sort algorithm dono ko check karna hai. How to find the time complexity of quick sort as well as how to find the time complexity of merge sort algorithm. A part of this is we have some time remaining, then we will also be looking at the shell sort algorithm, and we also have the counting sort and radix sort in the pipeline. So we will see all these sorting algorithms as according to the time hume kitna permit karta hai, accordingly we'll see all this sorting algorithm. So what I'm doing is today's session we are starting with a quick sort algorithm. Quick sort algorithm, the reason why we are starting with a quick sort algorithm is because quick sort algorithm jo hai, it is somewhat like merge sort. So jis tarike se humne merge sort algorithm kiya tha usi tarike se thoda thoda quick sort algorithm bhi merge sort algorithm ke jaisa hi hai, but there is some improvement, or you can say kuch cases mein quick sort is different as compared to the merge sort, but procedure is somewhat similar. तो क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम में आपके पास दो अलग अलग प्रोसीजर्स आएंगे. यहाँ पर सबसे पहला प्रोसीजर आपका रहेगा, दैट इज अ पार्टिशनिंग एल्गोरिथम. पार्टिशनिंग एल्गोरिथम, एंड यूजिंग दिस पार्टिशनिंग एल्गोरिथम वी आर गोइंग टू परफॉर्म दिस क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम. एज वी हैव सीन इन द प्रीवियस केस व्हेन वी स्टडीड द मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम, तो मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम के केस में हमारे पास एक एल्गोरिथम थी विच वॉज about merging procedure, and using this merging procedure we have done the merge sort. So merge sort ke case mein hamare paas ek merging procedure tha, aur is merging procedure ki help se humne merge sort ko kiya. Quick sort ke case mein hamare paas partitioning algorithm hai, aur is partitioning algorithm ke case se hum log ki help se hum log quick sort karenge. So if you see here, this is again the book which is Corman. Corman is the standard book for this subject. Now here you can see this is the quick sort algorithm. The quick sort procedure itself, it is hardly of like 4 to 5 lines. So this is hardly a 4 lines procedure. And to perform this quick sort procedure, we have this partitioning algorithm which is given here. So let me just highlight this partitioning algorithm. This is your partitioning algorithm, as you can see. So we have quick sort algorithm and we have partitioning algorithm. So both these algorithms work together. So aapka jo quick sort hai, if you see the quick sort function itself uses this partitioning algorithm to perform its operation. So quick sort ke andar ye partitioning algorithm use hota hai to do the quick sort operation. तो सबसे पहले जो हमारा काम है, दैट इज़ टू अंडरस्टैंड दिस पार्टिशनिंग एल्गोरिथम. अगर आपको ये पार्टिशनिंग एल्गोरिथम समझ में आ जाएगा तो आप इजीली इसको क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम को इजीली समझ सकते हैं. ओके, इज इट करेक्ट? सो विल स्टार्ट विद अंडरस्टैंडिंग दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर एंड देन वी विल सी व्हाट इज क्विक सॉर्ट प्रोसीजर. सो व्हाट इज दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर? What is this partitioning procedure? Assuming that we have an array, let me just draw an array for this.
There's some elements in the array. Maybe it is 5, 4, 0, 6, 1, 9, 2, 43, and we have a number assuming it is 7. So these are the numbers that we have. Now in the partitioning procedure, we choose an element which is also called as pivot element. Some people call it as pivot, some people call it as pivot. I prefer to call this as a pivot element. अब जो पाइवोट एलिमेंट है आप कहीं से भी चूज कर सकते हैं. इट कैन बी द फर्स्ट एलिमेंट एज अ पाइवोट एलिमेंट, यू कैन चूज द फर्स्ट एलिमेंट एज अ पाइवोट एलिमेंट, यू कैन चूज द लास्ट एलिमेंट एज अ पाइवोट एलिमेंट. एट द सेम टाइम यू कैन ऑल्सो चूज एनी रैंडम एलिमेंट एज अ पाइवोट एलिमेंट, बट उससे हमारी जो एल्गोरिथम है दैट विल बिकम रैंडमाइज क्विक सॉर्ट. वी विल सी वट इज पाइवोट एलिमेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी एक्सप्लेन द प्रोसीजर, देन यू विल सी वट इज द फंक्शनिंग ऑफ द पाइवोट एलिमेंट. Let us assume that we are going to take this last element as the pivot element. Okay. अब देखो partitioning procedure का काम क्या है. सबसे पहले इसका काम समझो कि इसका काम क्या है, हम करना क्या चाहते हैं. अगर आपको ये समझ आएगा कि इसका काम क्या है और हम करना क्या चाहते हैं तो पूरे procedure को करना उतना ही आसान हो जाएगा. Is it correct with everyone? क्या सभी मेरी बातों को सुन रहे हैं? If you are able to follow what I'm saying, please जस्ट क्विकली मुझे बता दीजिए इफ यू आर अवेलेबल. आई थिंक मोर पीपल आर अवेलेबल नाउ इन द चैट विंडो. यस ग्रेट. सो अगर आपका थोड़ा सा रिप्लाई आता रहता है तो मुझे भी जोश बना रहता है, बट आपका रिप्लाई अगर नहीं आएगा तो मुझे जोश नहीं बना रहेगा. तो आई माई सेल्फ विल गेट बोर्ड. मैं खुद ही बोर हो जाऊँगा अगर आपका रिप्लाई मुझे नहीं आएगा तो. सो धीरे धीरे टाइम टाइम पर रिप्लाई करते रहिए थोड़ा थोड़ा, ताकि मुझे भी पता चलता रहे कि आपको समझ में आ रहा है और हम लोग आगे बढ़ते चल रहे हैं. ठीक है. नाउ वी हैव दिस पाइवट एलिमेंट. अब हमारा एम ये है कि इन दिस एंटायर अरे यू वॉन्ट टू पुट पाइवट एलिमेंट इन सच ए वे, इस पाइवट एलिमेंट को हमें यहाँ से लेकर इस पूरे अरे में ऐसी जगह पर रखना है कि इसके लेफ्ट वाला सारा डेटा इससे लेस देन और इक्वल टू रहे और राइट वाला सारा डेटा इससे ग्रेटर देन रहे. तो पाइवट एलिमेंट का एक सिंपल सा काम ये है कि हम इस पार्टिशनिंग प्रोसीजर को परफॉर्म करेंगे और इस पाइवोट एलिमेंट को इस पूरे अरे में इसी करेक्ट पोजीशन पर रख देंगे. यानी कि ऐसी कौन सी पोजीशन है जहां पर ये एलिमेंट बिल्कुल अपनी सही जगह पर है, क्योंकि इसका लेफ्ट वाला सारा डेटा इसे लेस देन और इक्वल टू रहेगा और इसके राइट वाला सारा डेटा इसे ग्रेटर रहेगा. दैट इज़ योर पार्टिशनिंग प्रोसीजर. ठीक है, कि हमें इस पाइवोट एलिमेंट को पूरे अरे में इसकी सही जगह पर रखना है. दिस इज़ इम्पॉर्टेंट. This is the main functioning of this partitioning procedure. अब इसको हम perform कैसे करेंगे? To perform this, अब इसकी जो implementations है, there are a lot of different implementations that is available with different books, but I'm going with the simplest explanation or simplest implementation. I'm taking two pointers here. The first pointer is I, and second pointer is j. Now what we are doing is, we are going to compare the element which is present by j with this pivot element. ये जो element है जो j जिसको point out कर रहा है, हम उसको pivot element से compare करेंगे. Let us assume for simplicity purposes this is the number 15, the first number is 15, ताकि आपका थोड़ा सा implement करना और भी आसान हो जाए. तो yes, Debashree, we are using the same array in partitioning procedure, but in merge sort हम लोग एक extra space को use कर रहे थे. वहाँ पर हमने extra array का use किया था, लेकिन हम यहाँ पर extra array का use नहीं कर रहे. ठीक है, तो check कीजिए. यहाँ पर j जो है वो एक number को point कर रहा है. अब हम क्या करेंगे कि j जिस भी number को point कर रहा है, हम उस number को pivot element से compare करेंगे. ध्यान देना, जे जिस नंबर को पॉइंट कर रहा है, हम उस नंबर को पाइवोट एलिमेंट से कंपेयर करेंगे. अब अगर जो नंबर जे पॉइंट कर रहा है, अगर ये नंबर पाइवोट एलिमेंट से कम है, यानी कि जो भी पाइवोट एलिमेंट है अगर ये नंबर उससे कम है, तो उस केस में
हम i को इंक्रीमेंट करेंगे और j और i की वैल्यू को स्वैप कर देंगे। फिर से समझो, j जो है वो जिस भी एलिमेंट को पॉइंट कर रहा है, जैसे कि j यहाँ पर 15 को पॉइंट कर रहा है, अगर ये वाली जो नंबर है ये पाइवोट एलिमेंट की वैल्यू से लेस देन और इक्वल टू है, अगर ये वैल्यू पाइवोट एलिमेंट की वैल्यू से लेस देन और इक्वल टू है, उस केस में हम i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j जहाँ पर पॉइंट कर रहा है उन पोजीशंस की वैल्यू को हम लोग इंटरचेंज कर देंगे। ओके, कैसे कर रहे हैं मैं एक बार करके दिखाता हूँ, फिर आपको थोड़ा सा और क्लियरिटी मिलेगी इस प्रोसीजर के केस में। अब देखो, 15 जो है, 15 इज ग्रेटर देन 7, पाइवोट एलिमेंट 7 की तरफ पॉइंट कर रहा है, 15 जे जो है 15 की तरफ पॉइंट कर रहा है, 15 इज ग्रेटर देन 7, तो इस केस में हमें कुछ नहीं करना है, इस केस में आप सिर्फ जे को इंक्रीमेंट कर दीजिए, यानी कि अगर ये वाली वैल्यू ग्रेटर है तो आपको कुछ भी फंक्शन परफॉर्म नहीं करना। नाउ नेक्स्ट नंबर इज 4, नाउ यू कैन सी ये जो नंबर 4 है वो 7 से लेस देन और इक्वल टू है, 4 इज लेस देन और इक्वल टू 7, तो इस केस में हमें i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करना है और i और j जहाँ पर पॉइंट कर रहे हैं उन दोनों की वैल्यू को स्वैप करना है, तो यहाँ पर आ जाएगा 4 और यहाँ पर आ जाएगा 15, करेक्ट। उसके बाद दोबारा से j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो। अब चेक करो, हमारे पास नंबर है 0, अब ये जो 0 है 0 इज लेस देन और इक्वल टू 7, तो फिर से हमें सेम प्रोसीजर को परफॉर्म करना है, हम लोग i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j की वैल्यू को स्वैप कर देंगे, तो यहाँ पर आएगा वैल्यू 0 और यहाँ पर वैल्यू आएगी आपके पास 15। अगेन j को इंक्रीमेंट करो, j पॉइंट कर रहा है 6 के पास, नाउ दिस 6 इज लेस देन और इक्वल टू 7, तो दोबारा से हम i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j की वैल्यू को स्वैप कर देंगे, तो यहाँ पर आएगा आपके पास 6 और यहाँ पर आएगा आपके पास 15। फिर से j को इंक्रीमेंट करो, अब चेक करो 1 इज लेस देन और इक्वल टू 7, बिकॉज 1 इज लेस देन इक्वल टू 7, तो हम दोबारा से i को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j की वैल्यू को स्वैप करेंगे, तो यहाँ पर आएगा 1 और यहाँ पर आएगा आपके पास 15। दोबारा से j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो, तो यहाँ पर वैल्यू है 9, अब जो 9 है 9 इज नॉट लेस देन इक्वल टू 7, इसलिए अब हमें कुछ नहीं करना, अब हमें सिर्फ j को इंक्रीमेंट करना है। अब फिर से चेक करो, आपके पास आता है वैल्यू 2, नाउ दिस 2 इज लेस देन और इक्वल टू 7, तो बिकॉज 2 जो है वो लेस देन इक्वल टू 7 है, इसलिए हम i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j की वैल्यू को स्वैप कर देंगे, तो यहाँ पर आपके पास आएगा 2 और यहाँ पर आएगा आपके पास 15। दोबारा से j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो, नेक्स्ट वैल्यू इज 43, नाउ दिस 43 इज नॉट लेस देन और इक्वल टू 7, तो बिकॉज 43 लेस देन और इक्वल टू 7 नहीं है, इस वजह से हम कुछ भी वर्क फॉर्म नहीं करेंगे, फिर से j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो। अब पाइवोट और j दोनों एक ही पोजीशन पर पॉइंट आउट कर रहे हैं, दोनों एक ही पोजीशन पर पॉइंट कर रहे हैं। अब यू कैन क्लियरली सी यहाँ पर ये जो वैल्यू है दिस 7 इज ऑलवेज लेस देन इक्वल टू 7, क्योंकि पाइवोट और जे दोनों अगर एक ही जगह पर पॉइंट आउट कर रहे हैं तो बोथ आर 7, राइट। सो अगेन आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो और आई और जे की वैल्यू को स्वैप करो, तो यहाँ पर आएगा आपके पास 7 और यहाँ पर आपके पास आएगा 9। आफ्टर परफॉर्मिंग दिस कंप्लीट ऑपरेशन, व्हाट आर द वैल्यूज इन दिस अरे, इस अरे के अंदर वैल्यूज क्या है? सबसे पहली वैल्यू है आपके पास 4, सेकेंड वैल्यू हियर इज 0, सेकेंड वैल्यू हियर इज 0, द थर्ड वैल्यू हियर इज 1, द फोर्थ वैल्यू हियर इज आई थिंक द थर्ड इज 6, द फोर्थ इज 1, द फिफ्थ वैल्यू इज 2, नाउ दिस वैल्यू इज 7, हियर इट इज 15, हियर इट इज 43, और यहाँ पर जो वैल्यू है वो है आपके पास 9। अब आप इसको चेक करो, इस पूरे अरे के अंदर चेक करो कि हुआ क्या है, आफ्टर परफॉर्मिंग दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर पूरे अरे में हुआ क्या है। इन दिस एंटायर अरे आप चेक कर सकते हो, हमारा जो पाइवोट एलिमेंट था वो था 7, तो 7 जो है वो ऐसी पोजीशन पर है, 7 एक ऐसी पोजीशन में है
कि 7 के लेफ्ट वाला सारा डेटा लेस देन और इक्वल टू 7 है और 7 के राइट वाला सारा डेटा ग्रेटर देन 7 है. सो ऑल द डेटा विच इज प्रेजेंट ऑन द राइट इज ग्रेटर देन 7 एंड ऑल द डेटा विच इज प्रेजेंट ऑन द लेफ्ट इज लेस देन और इक्वल टू 7. इसका मतलब ये हुआ 7 जो है इट इज प्रेजेंट इन इट्स करेक्ट पोजिशन. 7 अपनी करेक्ट पोजिशन पर है. पूरे अरे में 7 की जो पोजिशन है वो परफेक्टली है, वह परफेक्ट है, करेक्ट है. इसका मतलब ये नहीं है कि लेफ्ट वाला सारा डेटा सॉर्ट हो गया, इसका मतलब ऐसा नहीं है. लेफ्ट वाला डेटा अभी भी अनसॉर्टेड है, राइट वाला डेटा अभी भी अनसॉर्टेड है, लेकिन जो 7 की पोजिशन है वो करेक्ट है. ये सबको समझ में आता है. शुड आई रिपीट इट अगेन कि पार्शियल पोजिशन में हो क्या रहा है? जल्दी से मुझे बता दीजिए इफ यू वांट मी टू रिपीट इट अगेन. आई जस्ट गॉट रिप्लाइज फ्रॉम देबाश्री एंड गरिमा. अभी हमारे पास 7 और स्टूडेंट्स हैं. आई नीड रिप्लाइज फ्रॉम ऑल ऑफ यू. गॉट रिप्लाई फ्रॉम ज्योति. बाकी सभी स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं? आई नीड रिप्लाइज फ्रॉम ऑल ऑफ यू सो दैट वी कैन मूव अहेड. ग्रेट. तो अब इस जो पार्सिंग प्रोसीजर का है, हम इस पार्सिंग प्रोसीजर को इम्प्लीमेंट करेंगे एंड इम्प्लीमेंटेशन इटसेल्फ इज़ ऑल्सो वेरी वेरी ईजी. तो हम लोग देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कैसे इम्प्लीमेंट करना है और किस तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे. सो एज आई सेड, एज्यूमिंग दिस वॉज योर अरे एंड सो दीज आर योर इंडेक्स लोकेशंस. तो बिकॉज वी आर राइटिंग अ सुडो कोड और एन एल्गोरिथम, सो वी आर सिंपलिसिटी के लिए हम लोग इंडेक्स लोकेशन 1 से कंसिडर करेंगे. सो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एंड रैंडमली टेक सम डेटा. सो रैंडम डेटा इज 5, 0, 9, 6, 3, 2 and 4. दिस इज़ योर अरे. तो हमने दोबारा से स्टार्ट किया है कि किस तरीके से हम इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं. स्टेप बाय स्टेप आई एक्सप्लेन यू हाउ टू इम्प्लीमेंट इट एंड दिस इज़ योर अरे ए. तो सबसे पहले पार्टिशनिंग प्रोसीजर में, दिस इज योर पार्टिशनिंग. इन दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव गिवन द अरे ए एज इनपुट, वी हैव गिवन द स्टार्टिंग लोकेशन पी एज इनपुट and we have given the index location R as input. तो यहाँ पर this is the index location which is R and this is the starting location which is 1. So this is P. So generally we perform this operation. तो आपके पास starting index location is P and ending index location is R. तो हम लोग सबसे पहले ये हमें पता होना चाहिए कि हम starting और ending index location को कैसे implement कर रहे हैं. So this is your P and this is your R. Okay. अब सबसे पहला काम ये है, we have to take two pointers. पहला होगा आपके पास यहाँ पर pivot. तो pivot किसको point कर रहा है? जहाँ पर R point कर रहा है. So pivot is equal to R. दूसरा हमारे पास index location है 1, जो आई मीन जो स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन है उसको हम लोग J से पॉइंट कर रहे हैं. सो J इज इक्वल टू P और यहाँ पर जो एक और इंडेक्स लोकेशन मैंने आपको बताया था I. सो I जो है बेसिकली वो P माइनस 1 पोजिशन पर पॉइंट कर रहा है. P माइनस 1 पोजिशन. आई होप यू गॉट इट. तो हमने क्या किया सबसे पहले कि जहाँ पर जे पी पॉइंट कर रहा है यानी जो स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन है वहाँ पर हमने पी को पॉइंट कराया, जो एंडिंग इंडेक्स लोकेशन है वहाँ पर पाइवोट को पॉइंट कराया और जो आई है वो जे से पहले पॉइंट कर रहा है. ठीक है. अब देखो हमें करना ये है कि हर स्टेप पर हमें जे को इंक्रीमेंट करना है. सो हम उसके लिए फॉर लूप चला सकते हैं. आई कैन टेक फॉर जे इज इक्वल टू पी टू आर, यानी कि जे को हमें
फर्स्ट पोजीशन से लेकर लास्ट पोजीशन तक इंक्रीमेंट करना है, बिकॉज ये फॉर लूप में है तो ऑन एवरी स्टेप जो जे है वो अपने आप को इंक्रीमेंट करेगा। अब ध्यान समझ से समझना, जिसको समझ में नहीं आया था कि हमने लास्ट में क्या ऑपरेशन परफॉर्म किया था, तो वो ऑपरेशन जो है मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो सभी थोड़ा सा ध्यान से क्लियरली इसको समझे। नाउ व्हाट आई एम डूइंग इज, ध्यान देना, इफ ए ऑफ जे इज लेस देन इक्वल टू ए ऑफ पाइवोट, यानी कि जे जहां पर पॉइंट कर रहा है अगर वो वाली वैल्यू पाइवोट एलिमेंट की वैल्यू से कम है, इन दैट केस व्हाट आई एम डूइंग इज आई एम गोइंग टू इंक्रीमेंट आई, सो आई एम गोइंग टू मेक आई प्लस प्लस एंड देन आई एम गोइंग टू स्वैप द वैल्यूज ऑफ ए ऑफ आई एंड ए ऑफ जे। दिस इज योर इफ कंडीशन and this for loop is finished, and after this last में जो भी आपकी i की value रहेगी I'm just going to return the value of i, तो जो भी आपकी i की value रहेगी हम उस value को return करेंगे। So this is your partitioning procedure। तो एक बार इसको समझ लेते हैं कि step by step ये कैसे काम कर रहा है, ताकि आप सभी को clarity रहे कि किस तरीके से काम करेगा। So you can see यहाँ पर जो j है वो 5 की तरफ पॉइंट कर रहा है और जो पाइवोट एलिमेंट है वो 4 की तरफ पॉइंट कर रहा है। नाउ यू कैन सी 5 इज़ ग्रेटर देन 4, बिकॉज 5 4 से बड़ा है, मैंने बोला 5 इज़ ग्रेटर देन 4, तो हम यहाँ पर कुछ भी ऑपरेशन को परफॉर्म नहीं करेंगे, सिर्फ j की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी। अब चेक करो, नेक्स्ट वैल्यू इज़ 0, नाउ दिस 0 इज़ लेस देन और इक्वल टू 4, बिकॉज 0 जो है वो 4 से लेस देन और इक्वल टू है, इस वजह से हमने i की वैल्यू को इंक्रीमेंट किया और i और j की वैल्यू को हमने स्वैप कर दिया। तो यहाँ पर आएगा आपके पास 0 और यहाँ पर आपके पास आएगा 5। अब फिर से हम j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे। अब देखो नेक्स्ट वैल्यू इज 9, तो अब ये जो 9 है दिस 9 इज नॉट लेस देन और इक्वल टू 4, तो हमें ये इफ कंडीशन फिर से फेल हो जाएगी। दोबारा से j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो। अब चेक करो दिस 6 इज नॉट लेस देन और इक्वल टू 4, दोबारा से इफ कंडीशन आपकी फेल हो जाएगी, फिर से जे की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो। अब आपके पास आया नेक्स्ट वैल्यू इज 3, नाउ दिस 3 इज लेस देन और इक्वल टू 4, 3 जो है वो 4 से लेस देन और इक्वल टू है, तो अगेन हम लोग आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पर किया, आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो और आई और जे की वैल्यू को स्वैप कर दो। तो आप दोनों की वैल्यू को स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आएगा आपके पास 3 और यहाँ पर आपके पास आएगा 5। दोबारा से जे की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो। Now this 2 is less than or equal to 4, so हम फिर से i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे, तो i और j की वैल्यू को स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आएगा 2 और यहाँ पर आपके पास आएगा 9। अगेन आप j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो, तो नेक्स्ट वैल्यू हियर इज 4। अब जो है 4 is less than or equal to 4, ध्यान दो यहाँ पर मैंने कुछ और कंडीशन नहीं डाली, मैंने ये कंडीशन नहीं डाली कि मैंने i और पाइवोट और j एक ही लोकेशन पर पॉइंट कर रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे। आई जस्ट सेड कि जहाँ पर भी जे पॉइंट कर रहा है वहाँ और जो पाइवोट जहाँ पर पॉइंट कर रहा है दोनों की वैल्यू अगर लेस देन इक्वल टू है, सो वी कैन क्लियरली सी हियर पाइवोट एंड जे बोथ आर पॉइंटिंग टू द सेम लोकेशन, और यहाँ पर जो वैल्यू है 4 इज लेस देन इक्वल टू 4, इस वजह से हम आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और आई और जे की वैल्यू को स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आएगा 4 और यहाँ पर आपके पास आएगा 6। इज इट क्लियर? सो उसके बाद जैसे ही ये पूरा फंक्शन फिनिश हो जाएगा, इन द लास्ट आई एम जस्ट रिटर्निंग द वैल्यू ऑफ आई, और आई की लास्ट वैल्यू है यहाँ पर, आई की वैल्यू कितनी है हमारे पास, दिस इज इंडेक्स लोकेशन 4, आई की लास्ट वैल्यू है इंडेक्स लोकेशन 4, सो आई एम गोइंग टू रिटर्न 4। सो आफ्टर परफॉर्मिंग दिस एंटायर ऑपरेशन आपके पास अब ये अरे किस तरह से दिखता है, अभी अरे की टोटल वैल्यूज क्या है। इन दिस फर्स्ट लोकेशन आपके पास फर्स्ट वैल्यू इज 0, इन द सेकेंड लोकेशन वी हैव द वैल्यू विच इज 3, सॉरी, सो इन द सेकेंड लोकेशन वी हैव द वैल्यू इज 3, इन द थर्ड लोकेशन वी हैव द वैल्यू 2, हियर हमारे पास वैल्यू है 4, यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है 5, यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है 9 और यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है 6। सो चेक दिस आउट, दिस इज योर न्यू अरे नाउ, और लास्ट टाइम हमारा पाइवोट एलिमेंट 4 था, तो जो 4 है वो ऐसी पोजिशन पर है
कि इसके लेफ्ट वाला सारा डाटा इसे लेस देन इक्वल टू है और इसका राइट वाला सारा डाटा इसे ग्रेटर देन है। अब ये सबको क्लियर हुआ, सबको समझ में आया कि हम लोग क्या ऑपरेशन को परफॉर्म कर रहे थे। इज इट क्लियर विद एवरी वन? इफ एनी वन ऑफ यू इज हैविंग एनी डाउट, दिस इज द टाइम कि आप पार्टिशनिंग पोजीशन में उसे डाउट पूछें। इज इट क्लियर विद एवरीवन? जल्दी से चैट विंडो में रिप्लाई कर दीजिए, अदरवाइज आई फील कि आप सभी लोग सो चुके हैं तो मुझे भी नींद आ जाएगी। आई गॉट ओनली टू रिप्लाईज, देवाश्री ज्योति, दर्पण इज 3। आई नीड रिप्लाईज फ्रॉम एवरी वन ऑफ यू, जो जो रिप्लाईज नहीं करा फटाफट मुझे चैट विंडो में रिप्लाई कर दीजिए प्लीज। यस, आई जो है एट द लास्ट जहां पर भी पाइवट एलिमेंट की वैल्यू चेंज होगी तो आई हम उस वैल्यूज को हम आई से रिटर्न करेंगे। यू सी अभी हम समझ आएगा, अभी पूरा एल्गोरिथम मैंने कराया नहीं है, अभी आपको समझ में आएगा कि हम लोग कर क्या रहे हैं। अगर आप पूरा एल्गोरिथम समझ में आएगा देन यू सी कि कैसे काम कर रहे हैं। मैंने पूरा एल्गोरिथम आपको कराया नहीं है, बट अगेन यू कैन सी दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर। तो ये आपकी कॉर्मन बुक है, कॉर्मन इज द स्टैंडर्ड बुक फॉर दिस सब्जेक्ट। तो यहाँ पर आप पार्टिशनिंग प्रोसीजर देख सकते हैं। तो हमारे पास अरे ए, स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन पी, एंडिंग इंडेक्स लोकेशन आर। इन्होंने पाइवोट एलिमेंट की वैल्यू को एक्स से रिप्रेजेंट किया, हमने उसको लिए एक पॉइंटर लिया था पाइवोट, और ये पाइवोट पॉइंटर की जगह पर उस वैल्यू को इन्होंने एक्स के अंदर स्टोर कर दिया। सो व्हाट दे आर डूइंग इज कि अगर आपके पास ये वाला अरे है, लेट मी रब इट एंड एक्सप्लेन प्रॉपरली बुक के अंदर किस तरीके से एक्सप्लेन है। एंड द वैल्यूज हियर दे आर 5, 0, 4, 9, 2, 3, एज्यूमिंग ये आपका अरे है। सो वट दे आर डूइंग इज दिस इज स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन पी एंड दिस इज एंडिंग इंडेक्स लोकेशन आर। अब उसके बाद यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, फर्स्ट लाइन के अंदर हमने एक वेरिएबल लिया एक्स और एक्स के अंदर हमने इस वैल्यू 3 को स्टोर कर दिया। अब उसके बाद उन्होंने किया i इज इक्वल टू पी माइनस 1, तो i जो है वो p से एक पोजिशन पहले पॉइंट कर रहा है। एंड j इज इक्वल टू पी टू आर माइनस 1, तो j जो है वो p से लेकर और r माइनस 1, ये वाली पोजिशन है r माइनस 1, तो r माइनस 1 तक वो चल रहा है। उसके बाद दे आर सेइंग इफ a ऑफ j इज लेस देन इक्वल टू x, यानी कि ये जो 5 है क्या ये 5 लेस देन इक्वल टू 3 है? नहीं, राइट right? तो ये वाला इफ कंडीशन एग्जीक्यूट नहीं होगा, अगेन j की वैल्यू इंक्रीमेंट होगी। क्या 0 लेस देन इक्वल टू 3 है? हाँ है, अगर 0 लेस देन इक्वल टू 3 है तो हम लोग i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j की वैल्यू को स्वैप कर देंगे, तो आपके पास यहाँ पर आएगा 0 और यहाँ पर आपके पास आएगा 5। अब दोबारा से j की वैल्यू को इंक्रीमेंट करो, तो 4 इज नॉट लेस देन इक्वल टू 3, नाउ चेक। 9 इज नॉट लेस देन इक्वल टू 3, नाउ चेक। 2 इज लेस देन इक्वल टू 3, यस। अगेन हम i की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे और i और j की वैल्यू को स्वैप करेंगे तो यहाँ पर आएगा 2, तो यहाँ पर आएगा 5। अब उसके बाद देखो, हमने इस लूप को यहाँ पर r माइनस 1 तक चलाया था, हमने यहाँ पर ओरिजिनल एल्गोरिथम ने r तक नहीं चलाया था, r माइनस 1 तक चलाया था, यानी कि ये लूप जो है कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी। उसके बाद हमने सेवन्थ स्टेप पर क्या किया है, i प्लस 1 करके और a ऑफ r की वैल्यू को स्वैप कर दिया है, तो यानी कि हम i प्लस 1 यानी कि ये जो नेक्स्ट वैल्यू है तो 3 और 4 को स्वैप कर देंगे, और जो ये जो इस यहाँ पर जो भी इसकी इंडेक्स लोकेशन है उस इंडेक्स लोकेशन को हम लोग रिटर्न कर देंगे। सो दिस इज योर पार्टिशनिंग प्रोसीजर। इज इट क्लियर विद एवरीवन? अगर सबको ये पार्टिशनिंग प्रोसीजर क्लियर है प्लीज टेल मी द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर। इस पार्टिशनिंग प्रोसीजर की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी रहेगी? आई वॉन्ट आंसर्स फ्रॉम एवरी वन ऑफ यू क्विकली, जल्द से मुझे बताइए पार्टिशनिंग प्रोसीजर की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी रहेगी। नो ज्योति, इट इज नॉट एन लॉग एन, हाउ कैन इट बी एन लॉग एन? वी आर नॉट आस्किंग अबाउट द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ क्विक सॉर्ट, हम क्विक सॉर्ट के टाइम कॉम्प्लेक्सिटी नहीं पूछ रहे, वी आर आस्किंग अबाउट द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ पार्टिशनिंग प्रोसीजर। आप टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किसी भी एल्गोरिथम की याद नहीं करेंगे, वेदर इट इज क्विक सॉर्ट, मर्ज सॉर्ट, सिलेक्शन सॉर्ट और एनी काइंड ऑफ सॉर्टिंग एल्गोरिथम, आप किसी की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को याद नहीं रहेंगे, नहीं करेंगे। ज्योति, आप जो मुझे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बता रहे हो वो मुझे आप
पार्टीशनिंग प्रोसीजर की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी नहीं बता रहे हो या आप मुझे क्विक सॉर्ट की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को आप बता रहे हो। स्टेप बाय स्टेप हम निकालेंगे कि हमारे पार्ट हमारे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है और किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। ओके, सो दिभाष इज आस्किंग देन सर द पाइवोट इज ऑलवेज अ फिक्स्ड एलिमेंट एंड ऑल्सो एट द फर्स्ट वी आर टेकिंग द लास्ट एलिमेंट एज पाइवोट। सी देवाश्री, यू कैन टेक आइदर द फर्स्ट एलिमेंट एज पाइवोट और यू कैन टेक द लास्ट एलिमेंट एज पाइवोट। आप दोनों में से किसी एलिमेंट को पाइवोट एलिमेंट ले सकते हैं। द ओनली थिंग दैट वी वॉन्ट इज कि जो भी आपका पाइवोट एलिमेंट हो वो पार्टीशनिंग प्रोसीजर करने के बाद उसकी पोजिशन करेक्ट आनी चाहिए। मतलब पूरे अरे में जहाँ पर भी हम पूरे पार्टीशनिंग प्रोसीजर को परफॉर्म करने बाद उस एलिमेंट को रखेंगे तो वो उसकी सही पोजिशन होनी चाहिए। अगर वो इसकी सही पोजिशन है देन आवर ऑपरेशन इज सक्सेसफुल। अब जनरली होता क्या है कि या तो हम फर्स्ट एलिमेंट को पाइवोट एलिमेंट चूज़ करते हैं या फिर हम लास्ट एलिमेंट को पाइवोट एलिमेंट को चूज़ करते हैं। लेकिन अगर आप रैंडमली पूरे अरे में से पाइवोट चूज़ करेंगे तो उससे हमारे एल्गोरिथम थोड़ा सा चेंज होता है जिसको हम बोलते हैं रैंडमाइज्ड क्विक सॉर्ट। तो रैंडमाइज्ड क्विक सॉर्ट है वो मैं भी आपको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। पहले मैं आपको क्विक सॉर्ट एक्सप्लेन करूँगा, उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एक्सप्लेन करूँगा, फिर बताऊँगा कि क्विक सॉर्ट का वर्स्ट केस क्या है और उस केस को दूर करने के लिए हम लोग रैंडमाइज्ड क्विक सॉर्ट को चेक करेंगे। एंड गरिमा, इट इज़ नॉट ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर, अगेन यू आर रॉन्ग। देखो व्हाट इज़ द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ दिस फंक्शन। जो फर्स्ट लाइन है दिस विल टेक कॉन्स्टेंट टाइम क्योंकि यहाँ पर कोई लूप नहीं है। सेकेंड लाइन विल टेक कॉन्स्टेंट टाइम क्योंकि यहाँ पर भी कोई लूप नहीं है। तो ये दोनों लाइन जो है ये कॉन्स्टेंट टाइम लेंगी। अब यहाँ पर बस एक ही लूप है जो कि ये फॉर लूप वाला है। अगर जिस भी अरे के अंदर पार्टीशनिंग प्रोसीजर हम अप्लाई कर रहे हैं उसके अंदर टोटल n एलिमेंट है तो ये वाला जो फॉर लूप है वो ऑर्डर ऑफ n टाइम्स चलेगा। तो सभी स्टेटमेंट जो है बिकॉज ऑफ दिस फॉर लूप दे विल एग्जीक्यूट ओनली फॉर ऑर्डर ऑफ n टाइम। ठीक है, तो यहाँ पर जो फॉर लूप है वो ऑर्डर ऑफ n टाइम चलेगा और ये वाली जो लाइन है इट विल टेक कॉन्स्टेंट टाइम एंड ये वाली जो लाइन है इट विल ऑल्सो टेक कॉन्स्टेंट टाइम। तो जो पूरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारे पास रहेगी दैट इज ऑर्डर ऑफ n, वेयर n इज द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन दिस अरे। अब जो पार्टीशनिंग प्रोसीजर है आइदर इट इज़ अ बेस्ट केस, वर्स्ट केस और एवरेज केस, क्योंकि ये फॉर लूप पूरा ही चलेगा। चाहे वो बेस्ट केस हो तब भी पार्टीशनिंग प्रोसीजर आपका ऑर्डर ऑफ n टाइम लेगा, चाहे इसको हम जनरली ओमेगा ऑफ n भी बोल सकते हैं। चाहे आपका वर्स्ट केस हो तब भी पार्टीशनिंग प्रोसीजर आपका ऑर्डर ऑफ n टाइम ही लेगा। इसी वजह से जो हमारा एवरेज केस है तो हम बोलते हैं पार्टीशनिंग प्रोसीजर जो है इट विल टेक थीटा ऑफ n टाइम, बिकॉज ये जो आपका पार्टीशनिंग प्रोसीजर चल रहा है उसमें सिर्फ एक ही फॉर लूप है और वो फॉर लूप जितने एलिमेंट है फॉर एवरी एलिमेंट ये अगर आपका n एलिमेंट है तो फॉर लूप आपका टोटल n टाइम्स चलेगा। तो पार्टीशनिंग प्रोसीजर की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है दैट इज थीटा ऑफ n। ठीक है, बिकॉज बेस्ट केस एंड वर्स्ट केस बोथ आर सेम, इस वजह से इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है दैट विल बी थीटा ऑफ n। किसी को कोई डाउट है कि पार्टीशनिंग प्रोसीजर की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी रहेगी? अगर किसी को डाउट है प्लीज़ आस्क मी एज सून एज पॉसिबल। अभी उसे पूछ लीजिए कि पार्टीशनिंग प्रोसीजर की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपको समझ में नहीं आई, देन आई विल एक्सप्लेन यू कि कहाँ पर आपका डाउट है। जल्दी से मुझे पूछ लीजिए अगर आपके पास डाउट है, अगर नहीं है तो जल्द से मुझे लिख दीजिए चैट विंडो के अंदर कि यू डोंट हैव एनी डाउट्स। नहीं, सुबह की शुरुआत है और सुबह सुबह अगर आप इतना लेज़ी रहेंगे चैट करने में तो किस तरीके से काम चलेगा? हमें पूरा दिन निकालना है, राइट? सो मॉर्निंग में सबसे अच्छा काम मुझे लगता है कि एज सून एज यू वेक अप स्टार्ट लिसनिंग सम म्यूज़िक, सो उससे दिन बहुत अच्छा निकलता है। तो चलिए अगर आपको समझ में आ गया है तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब जो पार्टीशनिंग प्रोसीजर है हमारा जो क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम है वो इस पार्टीशनिंग प्रोसीजर को यूज़ करेगा। किस तरीके से? ऑपरेशन इज क्विक सॉर्ट फंक्शन। नाउ इन दिस क्विक सॉर्ट फंक्शन विल टेक द अरे ए एज इनपुट, स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन पी एज इनपुट एंड एंडिंग इंडेक्स लोकेशन आर एज इनपुट। देन वी विल सी इफ पी इज लेस देन आर, पी इज लेस देन आर यानी कि अरे जो है उसमें कम से कम दो एलिमेंट तो होने ही होने चाहिए। पी और आर जो है, अगर ये आपका एक अरे है
इन दिस अरे पहली इंडेक्स लोकेशन को हमने p बोला और एंडिंग इंडेक्स लोकेशन को हमने r बोला. तो इफ़ p इज लेस देन r, अगर p r से कम है, तो अगर है तभी तो हम क्विक सॉर्ट करेंगे, है ना बेटा. अगर कम नहीं है यानी कि अगर एक ही एलिमेंट है तो p भी यहाँ पर पॉइंट करेगा और r भी यहाँ पर पॉइंट करेगा. तो अगर एक ही एलिमेंट है तो p लेस देन r कैसे रहेगा, राइट. तो इफ़ p इज लेस देन r यानी कि कम से कम आपके पास पूरे अरे में एक से ज़्यादा एलिमेंट हैं, उस केस में सबसे काम पहला काम है हमारे पास पार्टीशनिंग प्रोसीजर को परफॉर्म करना. सो वी विल टेक q इज इक्वल टू पार्टीशन a p एंड r, यानी कि इस पूरे अरे के अंदर पार्टीशनिंग परफॉर्म करो और जहां पर भी हमारे पास i की वैल्यू रिटर्न करेगा उस वैल्यू को हमने q के अंदर स्टोर कर देना, तो वो वैल्यू आपकी q की हो जाएगी. उसके बाद आप दोबारा से क्विक सॉर्ट करेंगे, क्विक सॉर्ट ऑन a p q माइनस वन, ए पी क्यू माइनस वन, क्योंकि आपका जो एलिमेंट है q पोजीशन वो करेक्ट पोजीशन पर है, तो उसे लेफ्ट साइड पर हम क्विक सॉर्ट करेंगे. एट द सेम टाइम परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन a q प्लस वन टू r, हम उसकी राइट साइड पर भी क्विक सॉर्ट ऑपरेशन को परफॉर्म करेंगे. सो दिस इज योर क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम. तो ये आपके क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम है, इसको समझ लीजिए बहुत ही ईजी है. आपकी मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम भी 3 से 4 लाइन की है, उसी तरीके से आपकी क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम भी 3 से 4 लाइन की है, लेकिन इसको समझना सबसे मुश्किल है. क्विक सॉर्ट एंड मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम जो है वो दोनों एल्गोरिथम रिकर्सिव फंक्शन पे काम करती है, रिकर्सन करती हैं. तो आप चेक करो, क्विक सॉर्ट भी 3 से 4 लाइन के एल्गोरिथम है और मर्ज सॉर्ट भी 3 से 4 लाइन के एल्गोरिथम है, राइट. फिर भी सारी दुनिया को क्विक सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट में प्रॉब्लम है, स्टिल एवरीवन इज हैविंग अ प्रॉब्लम ऑन क्विक सॉर्ट एंड मर्ज सॉर्ट. इज इट क्लियर विद एवरीवन? अच्छा चलो एक काम करते हैं, मैं आपको दोनों एल्गोरिथम को साइड बाय साइड लिखता हूँ, क्विक सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट को, एंड देन यू विल सी कि दोनों में डिफरेंस क्या है. ओके, सो हियर आई एम गोइंग टू राइट द क्विक सॉर्ट फंक्शन एंड हियर आई एम गोइंग टू राइट द मर्ज सॉर्ट फंक्शन. दिस इज फॉर क्विक सॉर्ट एंड दिस इज फॉर मर्ज सॉर्ट. सो क्विक सॉर्ट में हमने क्या किया था, क्विक सॉर्ट ऑन अरे ए, फर्स्ट इंडेक्स लोकेशन इज पी, लास्ट इंडेक्स लोकेशन इज आर, देन वी आर चेकिंग इफ पी इज लेस देन आर, इन दैट केस परफॉर्म क्यू इज इक्वल टू पार्टीशन ऑन ए पी एंड आर, एंड देन वी आर गोइंग टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट on a p and q minus 1 and then again quick sort on a q plus 1 to r. तो ये आपके quick sort के algorithm है. And then if you see merge sort on a p and r, we say if again p is less than r, then we are going to take q is equal to p plus r divided by 2 की floor value, then we perform merge sort on a p and q, then again merge sort on a q plus 1 to r, and then merge on a p q and r. So this was your merge sort procedure. तो दोनों procedure जो है आपको याद होना चाहिए, या फिर दोनों procedure आपको clear होना चाहिए कि दोनों difference क्या है. ये सबको clear लग रहा है अभी आपको? Is it clear with everyone? राइट. अब देखो ध्यान दो थोड़ा सा कि यहाँ पर डिफरेंसेस क्या है.
पहली बात तो दोनों जो है वो इनपुट में स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन और लास्ट इंडेक्स लोकेशन ले रहे हैं, यहाँ पर भी इनपुट में हम लोग स्टार्टिंग इंडेक्स लोकेशन और लास्ट इंडेक्स लोकेशन ले रहे हैं। दूसरा हम लोग चेक करें कि क्या दोनों केसेस में हमारे पास जो भी अरे है उसमें एक से ज़्यादा एलिमेंट है कि नहीं है, एक से ज़्यादा एलिमेंट हमारे पास अरे के अंदर होना चाहिए। तीसरा है कि हमने क्विक सॉर्ट में जो हमने पार्टिशनिंग प्रोसीजर परफॉर्म किया था, पार्टिशनिंग प्रोसीजर हमने क्यू की वैल्यू जो है वो इस पार्टिशनिंग प्रोसीजर से ली है, विद द हेल्प ऑफ दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर हमने क्यू की वैल्यू को लिया है। लेकिन मर्ज सॉर्ट में हम एग्जैक्टली उस अरे का मिडिल पॉइंट ले रहे हैं, यानी कि जो भी हम लोग इस अरे के अंदर जितने भी वैल्यूज़ है उसका जो मिडिल पॉइंट है हम लोग उस मिडिल पॉइंट को यहाँ पर वैल्यू को ले रहे हैं, और फिर हमने क्विक सॉर्ट को परफॉर्म किया ऑन दिस अरे। जैसे कि अगर आपका ये वाला अरे था, इन दिस अरे हमने पहले यहाँ पर पाइवट एलिमेंट को चूज़ किया था और फिर हमने इस पार्टिशनिंग प्रोसीजर से पाइवट एलिमेंट को इसकी करेक्ट पोजीशन पर लिख दिया। अब उसके बाद पाइवट एलिमेंट को करेक्ट पोजीशन पर लिखने के बाद ये जो लेफ्ट वाला साइड वाला अरे है तो हमने यहाँ पर एग्जैक्टली फिर से क्विक सॉर्ट परफॉर्म किया, बिकॉज ये होगा अगर ये पोजीशन क्यू है तो ये होगा ए पी क्यू माइनस वन, तो हमने यहाँ पर दोबारा से क्विक सॉर्ट को परफॉर्म किया। उसी तरीके से इसके राइट साइड पर भी दोबारा से क्विक सॉर्ट को परफॉर्म किया, बिकॉज ये जो पोजीशन है दिस विल बी क्यू प्लस वन टू आर, ठीक है। लेकिन अगर आप मर्ज सॉर्ट को चेक करोगे तो मर्ज सॉर्ट में आपके पास हमने ये पी था, ये आर था, और हमने जो क्यू है क्यू को एग्जैक्ट मिडिल पॉइंट लिया, दिस इज एग्जैक्ट मिडिल। लेकिन क्विक सॉर्ट में हमने क्यू को एग्जैक्ट मिडिल पॉइंट नहीं लिया, यहाँ पर जो क्यू की वैल्यू है इट इज डिपेंडेंट ऑन पार्टिशनिंग प्रोसीजर। क्यू की जो वैल्यू है वो पार्टिशनिंग प्रोसीजर पर डिपेंडेंट है, ठीक है। लेकिन मर्ज सॉर्ट में ऐसा नहीं है, मर्ज सॉर्ट में जो क्यू की वैल्यू है वो हमने एग्जैक्ट मिडिल पॉइंट पर यहाँ पर ली है, तो दोनों में केसेस में थोड़ा सा डिफरेंस है। अब उसके बाद हमने मर्ज सॉर्ट में एग्जैक्टली ये किया कि जो भी हमारे पास Q की वैल्यू आई है तो इस अरे के अंदर लेफ्ट हाफ के अंदर हमने दोबारा से मर्ज सॉर्ट को परफॉर्म किया, और जो इसकी राइट हाफ है तो इस पूरे राइट हाफ में हमने दोबारा से मर्ज सॉर्ट को परफॉर्म किया। तो ये आपका रिकर्सिव फंक्शन हो गया, और मर्ज सॉर्ट में हमने बाद में उनकी वैल्यूज़ को मर्ज कर दिया, ठीक है। अब देखो, अगर आप यहाँ पर ध्यान से समझोगे, अगर इफ़ यू लुक एट इट क्लियरली, तो पार्टिशनिंग प्रोसीजर से जो भी वैल्यू हमें मिली है इट इज़ नॉट द केस दैट एवरी टाइम वी विल गेट अ मिडिल पॉइंट। पार्टिशनिंग प्रोसीजर हमेशा मिडिल पॉइंट नहीं देगा, लेकिन जो मर्ज सॉर्ट है, मर्ज सॉर्ट में क्यू की वैल्यू जो है वो हमेशा मिडिल पॉइंट देगी। अब यहाँ पर हम लोग इस अरे को दोनों केसेस में दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, और फिर लेफ्ट पार्ट को अलग से सॉर्ट कर रहे हैं, राइट पार्ट को अलग से सॉर्ट कर रहे हैं। यहाँ पर भी हम इस अरे को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, लेफ्ट पार्ट को अलग से सॉर्ट कर रहे हैं, राइट पार्ट को अलग से सॉर्ट कर रहे हैं। इस वजह से बोथ ऑफ दीज एल्गोरिथम्स आर कॉल्ड एज डिवाइड एंड कॉन्कर एल्गोरिथम। डिवाइड एंड कॉन्कर यानी कि हम इस पूरे अरे को डिवाइड करेंगे और जो लेफ्ट हाफ है उसको भी अलग से सॉर्ट करेंगे, राइट हाफ को भी अलग से सॉर्ट करेंगे। जो ब्रिटिशर्स ने इंडिया में रूल फॉलो किया था कि डिवाइड एंड कॉन्कर, तो हम लोग सेम डिवाइड एंड कॉन्कर रूल को यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं, बिकॉज डिवाइड एंड कॉन्कर करने से हमारा काम ज़्यादा आसान हो जाता है। तो रियल लाइफ में भी यू विल सी, दो दोस्तों के बीच में लड़ाई करा दीजिए तो आपका काम बहुत जल्दी से हो जाएगा। इज इट क्लियर विद एवरीवन? जल्दी से मुझे चैट विंडो में रिप्लाई कर दीजिए ताकि हम लोग आगे बढ़ सके। करेक्ट। तो अब ये क्विक सॉर्ट प्रोसीजर काम कैसे करेगा, क्विक सॉर्ट को हम लोग चेक कर लेते हैं कि क्विक सॉर्ट काम कैसे करेगा, देन वी विल सी कि मर्ज सॉर्ट दोबारा से कैसे काम करता है। तो दोनों को एक बार हम अप्लाई करेंगे तो और आपको क्लियरिटी मिल जाएगी। सो एज्यूमिंग दिस इज योर अरे and let us take some values here. The values are 5, 4, 0, 2, and 3. This is the value. Index locations are 1, 2, 3, 4, 5. These are the index locations. Now
we understood the quicksort procedure. So quicksort on A, P and R is if P is less than R, then Q is equal to partition on APR, and then quicksort on A, P, Q minus 1, and then quicksort on A, Q plus 1 to R. This is your quicksort procedure. And let us number the line. This is the line number 1, line number 2, line number 3, and this is line number 4. So, हमारे पास ये वाला array है, and on this array we want to perform the quicksort operation. So, I've taken only 5 values here in this array because for simplicity I want to make it as simple as possible to understand. Or we can also take bigger values, but again I want to make it as simple as possible. तो सबसे पहले हम इस function को call करेंगे, तो हम लोग call करेंगे quicksort on A 1,5. तो 1 जो है वो P की value है और 5 जो है वो R की वैल्यू है. तो हमने किया quicksort A 1,5. तो यहाँ पर आपके पास this is the value of P and this is the value of R. थोड़ा ध्यान से समझना, थोड़ा सा complicated है. तो सबसे पहले हमने यहाँ पर किया Q is equal to partition on A 1,5. यानी कि इस पूरे अरे के अंदर partition को perform करो. तो हमने Q को perform, Q उसकी वैल्यू यहाँ पर आएगी. देखो ध्यान दो, सबसे पहले हम लाइन नंबर 1 को एग्जीक्यूट करेंगे, वो ट्रू रहेगी, देन ओनली विल एग्जीक्यूट द लाइन नंबर 2. तो लाइन नंबर 1 जो है वो चेक कर रहा है कि अरे के अंदर कम से कम एक ज़्यादा एलिमेंट है, और जो लाइन नंबर 2 है वो आपका चेक कर रहा है कि पार्टिशनिंग प्रोसीजर इसके ऊपर परफॉर्म करो. तो हमने इसमें पार्टिशनिंग प्रोसीजर परफॉर्म किया. आपके पास दिस इज योर पिवोट. अब देखो 5 इज ग्रेटर देन 3 कुछ नहीं होगा, 4 इज ग्रेटर देन 3 कुछ नहीं होगा. नाउ दिस 0 इज लेस देन 3, तो 0 यहाँ पर आएगा और 5 यहाँ पर आएगा. फिर 2 इज लेस देन 3, तो यहाँ पर 2 आएगा, यहाँ पर 4 आएगा, एंड देन 5 जो है वो यहाँ पर आएगा और 3 यहाँ पर आएगा. तो पहली बार जो हमने पार्टिशनिंग प्रोसीजर परफॉर्म किया उसके बाद वैल्यूज हो गई 0, 2, 3, 4, 5. सो बेसिकली अरे जो है वो आपका ऑटोमेटिकली ऑलरेडी फर्स्ट पार्टिशनिंग प्रोसीजर से ही सॉर्ट हो गया. बट अगेन वी हैव टू परफॉर्म दिस एंटायर एल्गोरिथम. सो इसके बाद हम लोग परफॉर्म करेंगे दो रिकर्सिव फंक्शन है हमारे पास. पहला रिकर्सिव फंक्शन आपके पास क्विकसॉर्ट ऑन ए पी. देखो यहाँ से पार्टिशनिंग करने के बाद हमारे पास क्यू की वैल्यू कितनी मिली है, क्यू इज 3. सो क्यू इज बेसिकली 3. तो हम करेंगे क्विकसॉर्ट ऑन ए पी कॉमा 2, और दूसरा फंक्शन हमारे पास रहेगा यहाँ पर क्विकसॉर्ट ऑन ए पी इज 1, राइट. सो क्विकसॉर्ट ऑन ए 3,5. तो हमने दो फंक्शन को परफॉर्म करना है, क्विकसॉर्ट ऑन ए पी कॉमा 2 एंड क्विकसॉर्ट ऑन ए 3,5. दोबारा से लाइन नंबर 1 चेक करो, क्या 1 लेस देन इक्वल टू 2 है, यस. द लाइन नंबर 2 को चेक करो, यानी कि हमें यहाँ पर पार्टिशनिंग को परफॉर्म करना है, यानी कि हमारे पास ये जो पार्ट है इस हिस्से पे हम दोबारा से क्विकसॉर्ट को परफॉर्म कर रहे हैं. तो यहाँ पर हमने लाइन नंबर 2 को एग्जीक्यूट किया, यानी कि यहाँ पर दोबारा से हमने पार्टिशनिंग को परफॉर्म किया. तो अगर आप इसे पार्टिशनिंग को परफॉर्म करेंगे तो Q इज इक्वल टू पार्टीशन A 1,2. तो अब यहाँ पर पार्टिशनिंग को परफॉर्म करेंगे तो Q की वैल्यू आपके पास दोबारा से जो आएगी दैट विल बी 2. तो Q की वैल्यू यहाँ पर आपके पास 2 आएगी, ओके. तो यहाँ पर जब लाइन नंबर 3 को एग्जीक्यूट करेंगे, सो लाइन नंबर 3 विल बी परफॉर्म क्विकसॉर्ट ऑन A 1,1, और यहाँ पर जो लाइन नंबर 4 आएगा, लाइन नंबर 4 विल बी परफॉर्म क्विकसॉर्ट ऑन A 2,2. तो इस केस में आपकी लाइन नंबर 1 फॉल्स हो जाएगी बिकॉज P इज नॉट लेस देन R. इस केस में लाइन नंबर 1 फॉल्स हो जाएंगी विच इज बिकॉज P इज नॉट लेस देन R. तो इस वाले प्रोसीजर की सारी लाइन्स एग्जीक्यूट हो गई है, देन वी विल एग्जीक्यूट दिस प्रोसीजर. यहाँ पर भी दोबारा से आप चेक करूँगे क्या 3 लेस देन 5 है, यस. देन वी विल एग्जीक्यूट Q इज इक्वल टू पार्टीशन 3,5. तो यानी कि this will be 4 not 3, बिकॉज यहाँ पर आपके पास Q प्लस 1 आता है और यहाँ पर Q माइनस 1 आता है. तो यहाँ पर Q प्लस 1 होगा, तो Q प्लस 1 होगा तो दोबारा से यहाँ पर आप पार्टिशनिंग को परफॉर्म करेंगे. सो क्विकसॉर्ट ऑन 4,5. तो यहाँ पर आप चेक करोगे इसकी जो पार्टिशनिंग करने के बाद जो प्रोसीजर की वैल्यू आएगी दैट विल बी 5 ओनली. तो हम लोग परफॉर्म करेंगे ऑन क्विकसॉर्ट ऑन ए 4,4 एंड क्विकसॉर्ट ऑन ए
5.5. तो दोबारा से इन दोनों फंक्शंस को हम एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। तो अब ध्यान दो, आफ्टर परफॉर्मिंग दिस एंटायर ऑपरेशन आपके पास ये जो कंप्लीट अरे है, दिस अरे इज सॉर्टेड, यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं दिस इज 0, 2, 3, 4 and 5, दिस आर द वैल्यूज इन साइड दिस अरे एंड दिस अरे इज कम्प्लीटली सॉर्टेड। हमने बाय द वे हमने अरे का एग्जाम्पल ऐसे ही लिया था कि फर्स्ट पार्ट के बाद ही वो सॉर्ट हो गया था, बट अगेन हर केस में ऐसा नहीं होगा। तो इज इट क्लियर विद एवरीवन कि क्विक सॉर्ट प्रोसीजर कैसे काम कर रहा है? जल्दी से चैट विंडो के अंदर रिप्लाई कर दीजिए ताकि मैं उसको फिर से रिपीट कर सकूं, बिकॉज आई एम नॉट गेटिंग रिप्लाईज फ्रॉम योर साइड। अगर आपकी तरफ से रिप्लाई नहीं आएंगे तो मुझे समझ में नहीं आएगा कि आपको कितना समझ में आ रहा है। इट विल नॉट बी क्लियर विद मी। तो सभी फटाफट मुझे रिप्लाई कर दीजिए, मैं पूरे फंक्शन को दोबारा से डिस्कस कर सकता हूँ। ग्रेट। तो ध्यान दो, जिसको समझ में नहीं आया, हमारे पास लाइन नंबर 1 ये चेक कर रहा है कि हमारे पास कम से कम एक से ज़्यादा एलिमेंट हो, और जो लाइन नंबर 2 है वो बेसिकली पार्टिशनिंग एल्गोरिथम को परफॉर्म करने की कोशिश कर रहा है। तो लाइन नंबर 2 का काम सिंपल सा इतना सा है कि आप पार्टिशनिंग प्रोसीजर को परफॉर्म करो, ठीक है। लेकिन जो रिकर्सिव फंक्शंस हैं वो हमने लाइन नंबर 3 और लाइन नंबर 4 की तरफ ही परफॉर्म किए हैं। इज इट क्लियर? इसमें कोई डाउट है किसी को? गरिमा, डू हैव एनी डाउट्स इन दिस स्टेप नंबर 1, स्टेप नंबर 2? स्टेप नंबर 1 इज एटलीस्ट देर शुड बी मोर देन 1 एलिमेंट, स्टेप नंबर 2 इज परफॉर्म पार्टिशनिंग प्रोसीजर। एनी डाउट्स गरिमा? तो इससे काफी चीज आपको क्लियर होगी। ध्यान दो, यहाँ पर जो पार्टिशनिंग प्रोसीजर है, दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर विल टेक ऑर्डर ऑफ n टाइम। मर्ज सॉर्ट में ये जो आपका मर्जिंग प्रोसीजर है, दिस मर्जिंग प्रोसीजर विल टेक ऑर्डर ऑफ n टाइम, ठीक है। देवाशी, इसका नाम पार्टिशनिंग प्रोसीजर क्यों है? बिकॉज जो क्यू है, जो पार्टिशनिंग प्रोसीजर है, वो एक अरे को दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा है कि लेफ्ट वाला सारा डाटा उसे लेस देन और इक्वल टू रहे, राइट वाला सारा डाटा उसे ग्रेटर देन रहे। तो पार्टिशनिंग प्रोसीजर का नाम पार्टिशनिंग इसलिए है क्योंकि वो दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा है अरे को। लेकिन मर्जिंग प्रोसीजर में मर्ज जो है, मर्ज का मतलब है कि हमारे पास दो पार्ट्स हैं एक अरे के विच आर ऑलरेडी सॉर्टेड, हमें बस उसको मर्ज करना है। सो दैट इज़ वाई द नेम इज़ एज मर्ज। तो नेमिंग का ऐसा कोई कन्वेंशन नहीं है, आप चाहे तो कुछ और नेम भी दे सकते हैं। पार्टिशनिंग इज जस्ट अ स्टैंडर्ड नेम जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं, अदरवाइज आप अपनी तरफ से कोई भी नेम दे सकते हैं इन फंक्शंस को, ठीक है। अब देखो, थोड़ा ध्यान से देखना, दिस फर्स्ट लाइन इट विल टेक कॉन्स्टेंट अमाउंट ऑफ टाइम, सो ऑर्डर ऑफ सी। यहाँ पर ये जो फर्स्ट लाइन है, दिस विल अगेन टेक ऑर्डर ऑफ सी यानी कि कॉन्स्टेंट अमाउंट ऑफ टाइम। दिस विल टेक ऑर्डर ऑफ सी यानी कि कॉन्स्टेंट अमाउंट ऑफ टाइम, यानी कि आपने दो नंबर को 2 से डिवाइड करना है, उसकी वैल्यू को लेना है, तो अगेन विच इज ए कॉन्स्टेंट टाइम। दिबाशी, वाई वी कॉल इट एज ए क्विक सॉर्ट? देखो, यहाँ पर इसको मर्ज सॉर्ट हमने किया बिकॉज हमने यहाँ पर मर्ज को परफॉर्म किया। वाई वी कॉल इट एज ए क्विक सॉर्ट बिकॉज जनरली जो क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम है, इट इज बेसिकली वन ऑफ द फास्टेस्ट एल्गोरिथम विच इज अवेलेबल। तो आपके पास जितनी भी कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग एल्गोरिथम है, इन ऑल दिस कंपैरिजन बेस्ड सॉर्टिंग एल्गोरिथम, क्विक सॉर्ट इज़ द फास्टेस्ट, और यू कैन से इट इज़ द क्विकेस्ट टू सॉर्ट द डेटा। दैट इज़ व्हाई वी कॉल इट एज अ क्विक सॉर्ट। तो ये सबसे फास्ट है या फिर सबसे क्विक है, इसलिए इसका नाम हमने क्विक सॉर्ट रखा, अदरवाइज देर इज़ नो अदर रीज़न बिहाइंड इट, ठीक है। तो इस तरीके से चलता है। इज इट क्लियर? अब ध्यान दो, यहाँ पर इफ़ लेट अस सपोज वी हैव टोटल ऑफ n एलिमेंट्स, अगर हमारे पास टोटल n एलिमेंट्स हैं जहाँ पर आप मर्ज सॉर्ट को परफॉर्म कर रहे हैं, तो व्हाट विल डू, इफ़ टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन n एलिमेंट्स विल बी इक्वल टू
कॉन्स्टेंट टाइम फॉर दीज टू ऑपरेशन प्लस हमने यहाँ से इसका एग्जैक्ट हाफ लिया है तो टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन बाय टू एलिमेंट्स बिकॉज यहाँ पर हम लोग मर्ज सॉर्ट जो है वो एन बाय टू एलिमेंट्स पर परफॉर्म कर रहे हैं यहाँ पर भी जो मर्ज सॉर्ट है वो हम एन बाय टू एलिमेंट्स पर परफॉर्म कर रहे हैं प्लस टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन बाय टू एलिमेंट्स प्लस ऑर्डर ऑफ एन टू परफॉर्म दिस मर्जिंग ऑपरेशन मर्जिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए हमें ऑर्डर ऑफ एन टाइम लगेगा प्लस ऑर्डर ऑफ सी टाइम टू परफॉर्म दिस फर्स्ट टू कैलकुलेशंस तो आपके पास जो मर्ज सॉर्ट का टोटल टाइम होगा दैट इज टी एन टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन एलिमेंट विल बी टू इंटू टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन बाई टू एलिमेंट प्लस ऑर्डर ऑफ एन प्लस सी वेयर सी इज अ कॉन्स्टेंट नंबर सो आई कैन ड्रॉप दिस सी तो आपका आएगा इट इज टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन एलिमेंट विल बी टू इंटू टी ऑफ एन बाई टू प्लस ऑर्डर ऑफ एन तो ये आपका एक रिकर्सिव रिलेशन है टू फाइंड द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम तो विच इज 2 इंटू टी एन बाई टू प्लस ऑर्डर ऑफ एन बिकॉज मर्ज सॉर्ट के केस में हमेशा हमें इस पूरे अरे का हाफ पार्ट ही मिलेगा जब भी आप क्यू चेक करेंगे तो क्यू की वजह से हमें एग्जैक्टली इस अरे का हाफ ही मिलेगा इन केस ऑफ मर्ज सॉर्ट बट क्विक सॉर्ट में ऐसा नहीं है क्विक सॉर्ट में द वैल्यू ऑफ क्यू इज डिपेंडेंट ऑन पार्टिशनिंग प्रोसीजर क्विक सॉर्ट में क्यू की वैल्यू जो है वो इस पार्टिशनिंग प्रोसीजर के ऊपर डिपेंडेंट है लेकिन मर्ज सॉर्ट में क्यू की वैल्यू हमेशा फिक्स्ड है मर्ज सॉर्ट में हमें क्लियरली पता है कि जो क्यू है वो बेसिकली आपका एग्जैक्टली सरे का हाफ करेगा लेकिन क्विक सॉर्ट में ऐसा नहीं है क्विक सॉर्ट में क्यू की वैल्यू जो है वो इस पार्टिशनिंग प्रोसीजर के ऊपर डिपेंडेंट है इफ़ पार्टिशनिंग प्रोसीजर जो है आपका पूरे अरे को एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड करेगा इफ़ पार्टिशनिंग प्रोसीजर divides the array in exact half तो उस केस में टाइम कितना लगेगा टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन एलिमेंट्स विल बी कॉन्स्टेंट टाइम टू परफॉर्म दिस कंपेरिजन प्लस ऑर्डर ऑफ एन टाइम टू परफॉर्म दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर प्लस ऑर्डर ऑफ और शुड से लाइक दिस प्लस टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन बाय टू डेटा आइटम्स बिकॉज ऑफ दिस प्रोसीजर प्लस टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन बाय टू आइटम्स बिकॉज ऑफ दिस प्रोसीजर सो अगेन इट विल बी टी एन इज इक्वल टू टू टी एन बाय टू प्लस ऑर्डर ऑफ एन तो क्विक सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट में अगेन दोनों केसेस में अगर ऐसा हो रहा है क्विक सॉर्ट में भी कि यहाँ पर क्विक सॉर्ट में भी अगर ऐसा होता है कि जब भी पार्टिशनिंग आप कर रहे हैं तो एग्जैक्टली हाफ फंक्शन पे आप क्विक सॉर्ट को परफॉर्म कर रहे हैं आई एम अगेन रिपीटिंग अगर आपका पार्टिशनिंग प्रोसीजर एग्जैक्टली अरे को हाफ में डिवाइड कर रहा है तो उस केस में आप लेफ्ट हाफ के ऊपर दोबारा से क्विक सॉर्ट अप्लाई करेंगे और फिर राइट हाफ के अंदर आप दोबारा से क्विक सॉर्ट को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये बेसिकली एन बाई टू क्यों आया बिकॉज हम लोग पूरे अरे को हाफ में डिवाइड कर रहे हैं तो आप क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर जो वैल्यू है आपकी क्यू की क्यू जो है अरे का हाफ पॉइंट लिया और हमने हाफ अरे पर दोबारा से सेम फंक्शन को ही कॉल कर रहे हैं तो हमने रिकर्सिव फंक्शन को कॉल किया रिकर्जन को कॉल किया पहले अगर आप n आइटम्स पर लगा रहे थे तो आप एग्जैक्टली उसके हाफ अरे पे मर्ज सॉर्ट लगा रहे हैं दोबारा से एग्जैक्टली हम उसके सेकेंड हाफ पर मर्ज सॉर्ट लगा रहे हैं तो हम उस अरे को दो हिस्सों में डिवाइड कर रहे हैं और दो हिस्सों में हमने मर्ज सॉर्ट लगाया और यहाँ पर हमने बोला कि अगर पार्टिशनिंग प्रोसीजर इफ़ लेट अस सपोज पार्टिशनिंग प्रोसीजर इज डिवाइडिंग द अरे इन एग्जैक्ट हाफ तो उस केस में द टाइम विल बी आई सेड कि अगर क्विक सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट के केस में देखो मर्ज सॉर्ट में हमेशा एग्जैक्ट हाफ में ही डिवाइड करेगा लेकिन क्विक सॉर्ट में ऐसा नहीं है आई सेड इफ़ पार्टिशनिंग डिवाइड्स द अरे इन एग्जैक्ट हाफ अगर पार्टिशनिंग डिवाइड करता है अरे को एग्जैक्ट हाफ में तो टाइम टेकन विल बी टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन आइटम्स विल बी टू इंटू टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन बाई टू आइटम्स बिकॉज एन बाई टू यहाँ पर बचेंगे एन बाई टू यहाँ पर बचेंगे प्लस ऑर्डर ऑफ एन टाइम टू परफॉर्म दिस पार्टिशनिंग प्रोसीजर सो वो क्विक सॉर्ट में इन द सेम वे
मर्ज सॉर्ट में भी एग्जैक्ट यही फंक्शन आपके पास बनेगा, दैट विल बी टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन आइटम्स विल बी 2 इंटू टाइम टेकन टू परफॉर्म मर्ज सॉर्ट ऑन एन बाई टू आइटम्स बिकॉज ऑफ दीज टू प्रोसीजर्स प्लस ऑर्डर ऑफ एन टाइम टेकन टू परफॉर्म दिस मर्ज. तो मर्ज सॉर्ट और क्विक सॉर्ट के केस में जो रिकर्सिव फंक्शन है वो एग्जैक्टली सेम रहेगा अगर आपका अरे एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड हो रहा है. लेकिन इट इज़ नॉट ऑलवेज द केस कि आपका अरे एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड हो, हमेशा ऐसा नहीं होगा, आपका अरे हमेशा एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड नहीं होगा. क्लियर है कैसे होगा? मैं एक थोड़ा सा आपको एक और एग्जांपल इसको दे देता हूँ ताकि आपको ये चीज़ और भी अच्छे से क्लियर हो जाए. एज्यूम आपका अरे कुछ इस तरीके से है, द वैल्यूज आर 5, 4, 3, 2 and 1. ये आपका एक अरे है एंड इंडेक्स लोकेशंस इज 0, 1, 2, 3 and 4. और इस अरे के अंदर हम लोग क्विक सॉर्ट परफॉर्म कर रहे हैं सिंपलिसिटी के लिए इसको. सो वैल्यूज आर 5, 4, 3, 2, 1, इंडेक्स लोकेशंस आर 1, 2, 3, 4 and 5. This is an array and we want to perform quick sort on this array on A1, 5. अब ध्यान दो, अगर आप इस अरे के अंदर क्विक सॉर्ट परफॉर्म करोगे तो जो डेटा है दिस डेटा इज ऑलरेडी सॉर्टेड इन डिक्रीजिंग ऑर्डर. डेटा जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर कहो या फिर इट इज सॉर्टेड इन नॉन इंक्रीजिंग ऑर्डर, आपका डेटा नॉन इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है लेकिन हम क्विक सॉर्ट से इस डेटा को नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना चाहते हैं. नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर, राइट? तो हम इसको नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना चाहते हैं. तो सबसे पहले इस पूरे फंक्शन में आप लगाएंगे पार्टीशनिंग प्रोसीजर, तो आएगा क्यू इज इक्वल टू पार्टीशन ऑन ए 1, 5. तो अपने पूरे अरे के अंदर पहले पार्टीशन को परफॉर्म करना है. अब ध्यान दो, व्हेन द डेटा इज ऑलरेडी सॉर्टेड तो जो पार्टीशनिंग है वो एग्जैक्ट हाफ में अरे को डिवाइड नहीं करेगा. दिस इज़ द डिफरेंस. आप मर्ज सॉर्ट में हमेशा अरे को एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड करेंगे लेकिन क्विक सॉर्ट में अरे एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड नहीं होगा. यहाँ पर फिर से चेक करो, इफ दिस इज़ द पाइवोट एलिमेंट हमारे पास एक आएगा आई एक आएगा जे. अब देखो 5 is greater than 1 कुछ नहीं होगा, 4 is greater than 1 कुछ नहीं होगा, 3 is greater than 1 कुछ नहीं होगा, 2 is greater than 1 कुछ नहीं होगा, दोबारा से 1 is less than equal to 1 तो यहाँ पर वैल्यू आएगी आपके पास 1 और यहाँ पर वैल्यू आएगी आपके पास 5. तो पार्टिशनिंग करने के बाद जो क्यू की वैल्यू आई है द वैल्यू ऑफ क्यू इज 1. ध्यान दो इसने अरे को एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड नहीं किया तो आपके पास टोटल 1 एलिमेंट्स यहाँ पर है और टोटल n माइनस 1 एलिमेंट्स यहाँ पर है, n माइनस 1 एलिमेंट यहाँ पर है. तो इस एलिमेंट के लेफ्ट में कुछ भी नहीं है. तो दोबारा से आप क्विक सॉर्ट परफॉर्म करोगे तो दोबारा से आप क्या करोगे, आप परफॉर्म करोगे क्विक सॉर्ट ऑन ए 1, 0 और दूसरा फंक्शन परफॉर्म करोगे क्विक सॉर्ट ऑन ए 2, 5. तो यानी कि यहाँ पर दोबारा से आपने n माइनस 1 आइटम्स पे क्विक सॉर्ट को परफॉर्म किया और यहाँ पर आपने लेफ्ट साइड पे 0 आइटम्स पर क्विक सॉर्ट को परफॉर्म किया. तो पार्टिशनिंग करने के बाद आपने n माइनस 1 आइटम्स की तरफ क्विक सॉर्ट को परफॉर्म किया, ठीक है? तो इसका मतलब क्या है कि हमेशा पार्टिशनिंग एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड नहीं करेगी. अगर ऐसा होता है कि इफ योर अरे इज ऑलरेडी सॉर्टेड आइडर इन नॉन इंक्रीजिंग ऑर्डर और इन नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर, आपका अरे चाहे इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर किस भी ऑर्डर में ऑलरेडी सॉर्टेड है तो इसमें क्विक सॉर्ट सबसे वर्स्ट बिहेव करता है. इट इज़ अ वर्स्ट बिहेवियर फॉर क्विक सॉर्ट. वाई इट इज़ अ वर्स्ट? बिकॉज इन दैट केस वी से द टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एंड आइटम्स विल बी टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन द लेफ्ट हाफ प्लस टाइम टेकन टू क्विक सॉर्ट परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन द राइट हाफ विच इज हैविंग टोटल एन माइनस 1 आइटम्स प्लस ऑर्डर ऑफ n टाइम टेकन टू परफॉर्म दिस पार्टिशनिंग. सो जो कि आपके पास आ जाएगा tn इज इक्वल टू टी ऑफ n माइनस 1 प्लस टी ऑफ 1 प्लस ऑर्डर ऑफ n. अब आपका ये एक रिकर्सिव रिलेशन आ गया है कि टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन n आइटम्स. अब आप इस रिकर्सिव रिलेशन को सॉल्व करके आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि क्विक सॉर्ट की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पर क्या रहेगी, कि क्विक सॉर्ट की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस केस में क्या रहेगी. इज इट क्लियर? तो आपका जो भी मर्ज सॉर्ट है मर्ज सॉर्ट हमेशा अरे को एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड कर लेगा लेकिन जो क्विक सॉर्ट है हमेशा ऐसा नहीं होगा कि क्विक सॉर्ट अरे को एग्जैक्ट हाफ में डिवाइड कर रहा है, ऐसा हमेशा नहीं होगा. बट मर्ज सॉर्ट विल ऑलवेज डिवाइड द अरे इन एग्जैक्ट हाफ. इज इट क्लियर विद एवरीवन? क्या ये सबके साथ क्लियर है या नहीं है?
कोई भी डाउट है तो जल्दी से मुझे पूछ लीजिए, बिकॉज अगर अभी आपने डाउट क्लियर नहीं किया तो बाद में एक बहुत बड़ा डाउट बन जाएगा, तो अभी आप अपने डाउट को क्लियर फिर से कर लीजिए। सो देवाश्री इज आस्किंग सर, व्हेन इज अ क्विक सॉर्ट द क्विकेस्ट? सो देवाश्री, क्विक सॉर्ट जो है वो सबसे क्विकेस्ट तब बिहेव करेगा व्हेन योर अरे इज नॉट एट ऑल सॉर्टेड। अगर आपका अरे सॉर्टेड नहीं है, यानी कि अनसॉर्टेड अरे है जिसमें आपका जो वैल्यूज है वो थोड़ा सा रैंडमली या डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो उस केस में क्विक सॉर्ट जो है वो सबसे बेस्ट बिहेव करता है। अब अगर ऐसा हो, देखो अगर ऐसा हो कि क्विक सॉर्ट प्रोसीजर को परफॉर्म करने के बाद, लेट मी जस्ट रब इट, एज्यूमिंग दिस इज एन अरे, अगर कभी ऐसा हो कि आपने क्विक सॉर्ट ऑपरेशन को परफॉर्म किया और 10% आइटम पार्टिशनिंग करने के बाद हमेशा इस तरफ आ रहे हैं और 90% आइटम जो है हमेशा पार्टिशनिंग करने के बाद इस तरफ आ रहे हैं, यानी कि 10% आइटम इज़ ऑन वन हाफ एंड 90% आइटम इज़ ऑन अनदर हाफ, तो विल से इन केस ऑफ क्विक सॉर्ट कि टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन आइटम्स विल बी, बिकॉज 10% आइटम जो है वो आपका एक हाफ में आया, तो टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन फर्स्ट हाफ प्लस टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन नेक्स्ट हाफ प्लस ऑर्डर ऑफ एन टाइम टू परफॉर्म द पार्टिशनिंग प्रोसीजर, सो विच इज़ अगेन इक्वल टू टी एन इज इक्वल टू टी ऑफ एन बाई टेन प्लस टी ऑफ नाइन एन बाई टेन, नाइन एन बाई टेन प्लस ऑर्डर ऑफ एन। तो अगर ऐसा होता है क्विक सॉर्ट में कि 10% आइटम हमेशा एक तरफ आ रहे हैं, 90% आइटम अगर हमेशा एक तरफ आ रहे हैं, तभी हमारे पास इस तरीके का रिकर्सिव रिलेशन बनेगा एंड दिस रिकर्सिव रिलेशन विल शो द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एज ऑर्डर ऑफ एन, सॉरी ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन। तो कैसा आएगा, हम लोग ये तीनों रिकर्सिव रिलेशन को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। यू जस्ट नीड टू राइट नाउ, बस आपको इतना क्लियर होना चाहिए कि ये जो रिकर्सिव रिलेशन है वो किस तरीके से बने। तो जो टाइम टेकन टू परफॉर्म दिस आइटम, जैसे टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन आइटम्स इज टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन बाई टेन प्लस नाइन एन बाई टेन। तो आपको पहले तो ये क्लियर होना चाहिए कि ये हमने इक्वेशन को बनाया कैसे है। अब अगर आपको ये क्लियर है कि इक्वेशन को आपने बनाया कैसे है, तो हम इस इक्वेशन को सॉल्व करके हम लोग निकाल सकते हैं कि आपका क्विक सॉर्ट कितना टाइम लेगा। इज इट क्लियर विद एवरीवन? क्या ये सबको क्लियर है? अगर ये आपको क्लियर है तो मैं आगे बढ़ता हूँ, तो मैं आगे फटाफट इसको समझाता हूँ कि इसको सॉल्व कैसे करेंगे। हेलो मैम, गुड मॉर्निंग। इफ इट इज क्लियर तो मैं आगे बढ़ता हूँ इसे आगे। जल्दी से सभी चैट विंडो के अंदर रिप्लाई कर दीजिए ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोगों को समझ में आ रहा है। इफ इट इज क्लियर विद ऑल ऑफ यू सो दैट वी कैन मूव अहेड एंड आई कैन एक्सप्लेन यू द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ दिस फंक्शंस। ग्रेट। सो एज आई टोल्ड कि आपके पास क्विक सॉर्ट में या फिर मर्ज सॉर्ट में, हमेशा मर्ज सॉर्ट जो है वो एग्जैक्टली हाफ में डिवाइड करेगा, लेकिन जो क्विक सॉर्ट है वो एग्जैक्ट हाफ पे डिवाइड नहीं करेगा। क्विक सॉर्ट में जो आपका पार्टिशनिंग प्रोसीजर है वो डिसाइड करेगा कि आपकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, यानी कि जो आपका डिवीज़न है, वो कहाँ से होगा। अगर क्विक सॉर्ट में इफ़ इट इज़ डिवाइडिंग इन एग्जैक्ट हाफ तो उस केस में द रिकर्सिव रिलेशन विल बी टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन आइटम्स विल बी 2 इंटू टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन बाई 2 आइटम्स प्लस ऑर्डर ऑफ एन। तो मर्ज सॉर्ट और क्विक सॉर्ट के लिए ये वाला रिलेशन एग्जैक्टली सेम रहेगा, लेकिन अगर ऐसा होता है इफ अरे इज ऑलरेडी सॉर्टेड तो उस केस में फॉर क्विक सॉर्ट द रिलेशन विल बी टी एन इज इक्वल टू टाइम टेकन टू परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन लेफ्ट हाफ विच इज़ 1 प्लस टाइम टेकन टू क्विक परफॉर्म क्विक सॉर्ट ऑन एन माइनस 1 आइटम्स प्लस ऑर्डर ऑफ एन टाइम टेकन टू परफॉर्म द पार्टिशनिंग प्रोसीजर। तो ये आपका हो जाएगा कि अगर अरे आपका ऑलरेडी सॉर्टेड है। लेकिन अगर अरे आपका ऑलरेडी सॉर्टेड नहीं है, यानी कि आपका 10% आइटम जो है हमेशा पार्टिशनिंग करने के बाद वो फर्स्ट हाफ में आते हैं और 90% आइटम जो है वो पार्टिशनिंग करने के बाद आपका नेक्स्ट हाफ में आते हैं, जो रिलेशन बनेगा दैट विल बी टी एन इज इक्वल टू
T of n divided by 10 plus T of 9 n divided by 10 plus order of n. तो उस ये किस केस में जब आपका 10% आइटम एक तरफ आ रहे हैं और 90% आइटम आपके पास एक तरफ आ रहे हैं. तो बेसिकली हमारे पास ये तीन अलग अलग रिलेशंस यहाँ पर बने हैं. अब आपको इन तीनों अलग अलग जो रिकरेंस रिलेशंस है, दिस इज़ रिप्रेजेंटिंग अ रिकरेंस रिलेशन, दिस इज़ ऑल्सो रिप्रेजेंटिंग अ रिकरेंस रिलेशन, दिस इज़ ऑल्सो रिप्रेजेंटिंग अ रिकरेंस रिलेशन. तो डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में आपने इस तरह के रिकरेंस रिलेशंस को सॉल्व किया होगा. तो इसको हम कुछ डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में आप इसको कुछ इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं. ए एन इज़ इक्वल टू टू इंटू ए एन बाई डिवाइड बाई टू एंड सो ऑन. तो इस तरीके से हमने ये रेफरेंस रिलेशन जो है वो डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में आपने ऑलरेडी चेक किए हैं ये सभी रेफरेंस रिलेशन. तो यू शुड नो हाउ टू सॉल्व दिस रेफरेंस रिलेशन. मैंने आपको तीन प्रोसीजर्स मैंने कराए थे. सबसे पहला आपको कराया था मैंने बैक सब्सटीट्यूशन मेथड. तो आप बैक सब्सटीट्यूशन मेथड से इस रेफरेंस रिलेशन को सॉल्व कर सकते हैं. तो जो फर्स्ट रिकंसिलेशन है यहाँ पर आप बैक सब्सिट्यूशन मेथड भी लगा सकते हैं या फिर आप यहाँ पर मास्टर्स थ्योरम भी लगा सकते हैं. मास्टर्स थ्योरम, तो आप मास्टर्स थ्योरम और बैक सब्सिट्यूशन मेथड दोनों से इसको सॉल्व करके इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को बता सकते हैं. क्लियर. अब जो सेकेंड केस है तो सेकेंड केस को हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं टी ऑफ एन इज इक्वल टू टी ऑफ एन माइनस वन प्लस ऑर्डर ऑफ एन प्लस ऑर्डर ऑफ वन. बिकॉज हमें पता है टी ऑफ वन जो है दिस इज ऑलवेज ऑर्डर ऑफ वन. तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अगेन बाय बैक सब्सिट्यूशन मेथड. और जो आपका थर्ड रिलेशन है यहाँ पर आपके पास सुना कि 10% आइटम एक तरफ है 90% आइटम एक तरफ है. तो इसको सॉल्व करने का सबसे बेस्ट तरीका है वो है बाय क्रिएटिंग रिकर्शन ट्री. तो इसको आप रिकर्शन ट्री मेथड सॉल्व करेंगे सो इट विल बी इजीली सॉल्वेबल फॉर ऑल ऑफ यू. तो आपने आई थिंक ये रिलेशन सबसे पहले अभी आप लोग सॉल्व कर चुके हैं. नाउ गो बैक टू द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. आपने जो वीडियो से आपने स्टडी किया था इन दैट केस आई एक्सप्लेन यू व्हाट इज़ अ मास्टर्स थ्योरम. तो अगर आपको मास्टर्स थ्योरम याद है तो जल्दी से मुझे इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बता दीजिए. व्हाट इज़ द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ फर्स्ट फंक्शन. अगर आपको वो याद नहीं है तो व्हाट यू कैन डू इज़ यू कैन आस्क मी टू एक्सप्लेन दिस अगेन. तो मैं इसको दोबारा से बैक सब्सिट्यूशन से एक्सप्लेन कर सकता हूँ बट मैं चाहता हूँ बिकॉज आप वो टॉपिक ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं, आप ऑलरेडी वो टॉपिक मुझसे पढ़ चुके हैं कि हम लोग बैक सब्सिट्यूशन मेथड को या फिर मास्टर्स थ्योरम को कैसे अप्लाई करते हैं तो इन द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. तो जस्ट ट्राई एंड सॉल्व दिस फर्स्ट इक्वेशन और मुझे जल्दी से इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बता दीजिए. अप्लाई मास्टर्स थ्योरम और जल्द से मुझे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बता दीजिए फॉर दिस फंक्शन. राइट, फॉर दिस फंक्शन इफ यू अप्लाई मास्टर्स थ्योरम सो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी विल बी ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन, ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन. अगर ये किसी को क्लियर नहीं है यू कैन ऑलवेज आस्क मी, मुझसे अभी आप रिपीट करके मुझसे पूछ लीजिए हाउ यू गेट ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन. जिसको क्लियर है यू कैन जस्ट राइट यस इन द चैट विंडो. आई नीड रिप्लाइज फ्रॉम ऑल ऑफ यू. देर आर 10 स्टूडेंट्स हु आर ऑनलाइन बट आई एम गेटिंग रिप्लाई ओनली फ्रॉम वन स्टूडेंट. मुझे सिर्फ एक ही स्टूडेंट से रिप्लाई मिल रहा है, आई एम नॉट गेटिंग रिप्लाई फ्रॉम अदर स्टूडेंट्स. सबके साथ क्लियर है कि हाउ डू गॉट दिस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. इट इज ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन. अगर किसी को एक्सप्लेनेशन चाहिए फॉर दिस प्लीज आस्क अगेन, अदरवाइज आई एम गोइंग टू स्किप इट. ग्रेट, आई होप ऑल ऑफ यू गॉट द करेक्ट आंसर, ऑल ऑफ यू गॉट ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन. अब ये जो सेकेंड केस है, सेकेंड केस में आप मास्टर्स थ्योरम यहाँ पर नहीं लगा सकते. यहाँ पर मास्टर्स थ्योरम डिवाइड एंड कॉन्कर वाली अप्लाई नहीं होगी. इन द सेकेंड केस आप मास्टर्स थ्योरम, दो आपको मास्टर्स थ्योरम मैंने कराई थी, सेकेंड मास्टर्स थ्योरम आप यहाँ पर लगा सकते हैं. बट अगेन इट विल बी मच ईजियर टू सॉल्व द सेकेंड केस बाई यूजिंग द बैक सब्सिट्यूशन मेथड. हम सेकेंड केस को भी हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं. तो जल्दी से अगर इसको हम लोग सॉल्व कर चुके हैं तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मुझे बता दीजिए बिकॉज जो हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाला टॉपिक था हम इसको ऑलरेडी वहाँ पर देख चुके हैं. तो सेकंड केस के टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मुझे जल्दी से बता दीजिए फटाफट क्विकली.
So in the second case, the time complexity will be order of n square. It will not be order of 1, it will be order of n square. Yahan par order of n square time complexity aayegi. And in the third case, this time complexity will be order of n log n. In third case, it will be order of n log n. तो ध्यान दो, अगर मैं सिर्फ क्विक सॉर्ट की बात करता हूँ तो क्विक सॉर्ट में आपका जो बेस्ट केस है, बेस्ट केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन, वर्स्ट केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर, एंड एवरेज केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन. Why I'm saying it as an average case, because if you take all the possible cases, आपके जितने भी possible cases हो सकते हैं, if you take an average of all of them, तो आपकी time complexity कितनी आएगी. So we already proved कि even if अगर आपका array 10% data एक तरफ है, 90% data एक तरफ है, तब भी आपका n log n time लगेगा. और if I say in your entire array 5% data एक तरफ है और 95% data एक तरफ है, यानी कि quicksort से जब भी partition perform हो रहा है तो 5% data is on one side and 95% data is on another side, in that case also it will take order of n log n time. तो quicksort में average case is order of n log n, लेकिन जो worst case है that is order of n square. But if you compare it with merge sort, तो merge sort में best case is order of n log n, the worst case is order of n log n, and average case is also order of n log n. तो merge sort में आपका best case, worst case, average case तीनों केसेस आपके exactly same रहते हैं, which is order of n log n. लेकिन quick sort में worst case is order of n square. So इसका मतलब है, you might say that sir, merge sort is better than quick sort. आप मुझे बोल सकते हो, because merge sort में time complexity आपकी कम लगती है, so might say sir, merge sort is better than quick sort. आप easily मुझे ये चीज़ कह सकते हैं, but यहाँ पर ऐसा नहीं है. Here you can see, यहाँ पर आप basically कह सकते हो, लेकिन still I can prove you कि जो quick sort है, on an average it is going to perform a lot better as compared to merge sort. ये हम लोग इस चीज़ को प्रूव कर सकते हैं, लेकिन again why it is better we have to show you or we have to see how it is better. हम लोग इस चीज़ को देखेंगे, because quick sort की एक और variation हमारे पास present है, which is the randomized quick sort. तो रेंडमाइज्ड क्विक सॉर्ट से जो हमारे पास क्विक सॉर्ट में एक जो सबसे बड़ी कमी है कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड डेटा में ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर टाइम लेगा, तो रेंडमाइज क्विक सॉर्ट में हम इस कमी को भी दूर कर सकते हैं. इन रेंडमाइज क्विक सॉर्ट इट विल टेक ऑर्डर ऑफ एन लॉग एन टाइम इवन इन द वर्स्ट केस. इन रेंडमाइज क्विक सॉर्ट इट टेक्स ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर टाइम इन द इवन द वर्स्ट केस. येस देवाश्री, वन रीज़न मे बी द मर्ज सॉर्ट इज रिक्वायरिंग एक्स्ट्रा स्पेस, एंड दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ. तो अगर आपको क्लियर है तीनों चीज़ें, देन आई विल एक्सप्लेन यू व्हाट इज द स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ. स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ, तो यू शुड नो व्हाट इज़ अ स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ. तो अब तक जितनी भी एल्गोरिथम्स हम लोग कर चुके हैं, हम सबको स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ के हिसाब से एक्सप्लेन एक बार कंपेयर कर लेते हैं. अब तक बाय द वे आई हैव नॉट एक्सप्लेन यू व्हाट इज हाउ वी आर गोइंग टू एवेल्युएट द स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, सो बट वी विल सी दैट. हियर आई एम रिप्रेजेंटिंग द टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज, एंड हियर आई एम रिप्रेजेंटिंग द स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी. सो दिस इज द बेस्ट केस, वर्स्ट केस, an average case. Again here the best case, worst case, and average case, and these are the algorithms. तो सबसे पहले algorithm की थी हमने bubble sort, then we have covered the selection sort, उसके बाद हमने किया था insertion sort. इंसर्शन सॉर्ट के बाद हमने किया था
मर्ज सॉर्ट, और उसके बाद हमने किया यहाँ पर क्विक सॉर्ट. सो वी हैव टू कंपेयर ऑल दीज एल्गोरिथम्स बेस्ड ऑन स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. In case of bubble sort, the best case time complexity is order of n if I consider it as improved bubble sort. अगर improved bubble sort है then best case का time complexity is order of n. अगर improved नहीं है यानी normal bubble sort है the time complexity is order of n square. But let me do one thing, instead of writing it as order, let me just write it as omega. So this is omega of n. The worst case time complexity for bubble sort is order of n square, and average case time complexity is again order of n square. Space complexity is order of 1, order of 1, order of 1. In selection sort, the best case time complexity is order of n square, worst case is also order of n square, average case is theta of n square. Space complexity is order of 1 only. In insertion sort, the best case time complexity is omega of 1, the worst case time complexity is order of n square, and the average case time complexity is theta of n square. The space complexity is order of 1 in all these three cases. If you see merge sort, in case of merge sort, the best case time complexity here is omega of n log n, the worst case is order of n log n, and average case is theta of n log n. बट स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के केस में क्या होगा? स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बेस्ट केसेस ओमेगा ऑफ n, वर्स्ट केस इज ऑर्डर ऑफ n, एवरेज केस इज थीटा ऑफ n. बट इफ यू सी क्विक सॉर्ट, तो क्विक सॉर्ट में बेस्ट केस टर्म कॉम्प्लेक्सिटी इज ऑर्डर ऑफ n log n, द वर्स्ट केस टर्म कॉम्प्लेक्सिटी इज ऑर्डर ऑफ n स्क्वायर, एंड एवरेज केस इज ऑर्डर ऑफ n log n. Best case space complexity is omega of n omega of log n, the worst case space complexity is order of n, and average case is order of log n. So this is log n here also. This is log n. So iske baad hamare paas aata hai randomized quick sort. Randomized quicksort. So in case of randomized quicksort, the best case is omega of n log n, the worst case is order of n log n, and average case is theta of n log n. And space complexity is omega of log n, order of log n, and on average case it is theta of log n. So iska matlab kya hai, jab maine yahan par bola space time trade off, space time trade off, yani ki aapne check kiya यहाँ पर स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आपकी बहुत कम है. इन ऑल दिस फर्स्ट थ्री एल्गोरिथम, बबल सॉर्ट, सिलेक्शन सॉर्ट, इंसर्शन सॉर्ट, तो आपकी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वो है वो ऑर्डर ऑफ वन है. तो आपकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है ऑन एन एवरेज दिस इज ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर. तो आपकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी अगर कम है तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपकी ज़्यादा रहेगी. लेकिन यहाँ पर बिकॉज आपकी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इंक्रीज हुआ, बिकॉज योर स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इज इंक्रीज्ड, देयरफॉर योर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इज रिड्यूस्ड. सो वाई वी कॉल इट स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ, यानी कि अगर आपका स्पेस बढ़ेगा, अगर स्पेस इंक्रीज होगा तो आपका टाइम डिक्रीज होगा, या फिर अगर आपका टाइम इंक्रीज होगा तो जनरली स्पेस आपका डिक्रीज होता है. सो रेंडमाइज क्विक सॉर्ट इज, और यू कैन से क्विक सॉर्ट, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज क्विक सॉर्ट. रेंडमाइज क्विक सॉर्ट इज अ इम्प्रूवमेंट ओवर क्विक सॉर्ट. तो वी कॉल द क्विक सॉर्ट एज अ बेस्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पॉसिबल, बेस्ट सॉर्टिंग एल्गोरिथम पॉसिबल, बिकॉज इट इज टेकिंग द मिनिमम स्पेस and it is giving us the best time complexity. So that is why we call the quicksort as the best sorting algorithm. Is it clear with everyone? This is called a space time trade off, yani ki jab aapka space badhega to aapka time decrease hoga. तो अब तक मैंने आपको सिर्फ टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बताया है कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इन सभी एल्गोरिथम में कैसे निकालना है, लेकिन इन सभी एल्गोरिथम में मैंने आपको स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में आपको नहीं बताया कि स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी को कैसे कंपेयर करना है. तो बबल सॉर्ट, सिलेक्शन सॉर्ट, इंसर्शन सॉर्ट में कहीं पर भी आपने एक्स्ट्रा स्पेस नहीं यूज़ किया था,
वहाँ पर आपके पास कोई रिकर्सिव फंक्शन भी नहीं था, इसलिए वहाँ पर ऑर्डर ऑफ वन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगी। लेकिन मर्ज सॉर्ट में आपने एक एक्स्ट्रा अरे को यूज़ किया टू मर्ज, वहाँ पर ऑर्डर ऑफ एन था। एनीवेज उसके अलावा हमारे पास लॉग एन टाइम लगता है फॉर रिकर्सिव फंक्शन, और क्विक सॉर्ट में जो आपके रिकर्जन है, जो ये एक्स्ट्रा स्पेस है, सारा रिकर्जन का एक्स्ट्रा स्पेस है। दिस इज बिकॉज ऑफ रिकर्जन, बट वी विल सी दैट। मैंने अभी आपको एक क्लियरली नहीं बताया है कि आप स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी को कैसे एज्यूम कैसे निकालेंगे, तो डो नॉट वरी अबाउट इट। तो अभी हमें चेक करना है कि हम लोग स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी को कैसे फाइंड आउट करते हैं, इवन फॉर क्विक सॉर्ट एंड फॉर मर्ज सॉर्ट। तो आज हमने जितना भी किया सबको समझ में आया, इज इट क्लियर विद एवरीवन? इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस देवाश जी, एग्जैक्टली। इन रिकर्सिव फंक्शंस वी यूज स्टैक, तो बिकॉज आप स्टैक के अंदर रिकर्जन को स्टोर करते हैं, दैट इज वाई द स्पेस ऑल्सो इंक्रीजेस रिकर्सिव फंक्शन के केस में। और कोई डाउट किसी और का? अभी आपको वैसे बाय द वे आई हैव नॉट डिस्कस द स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी एज येट, अब तक मैंने आपके साथ सिर्फ टाइम कॉम्प्लेक्सिटी को ही डिस्कस किया है, तो इसी वजह से स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी अब तक हमने डिस्कस नहीं की है। अभी मैं आपसे स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी डिस्कस करूँगा, अब तक मैंने डिस्कस नहीं किया है, सो डो नॉट वरी, आई विल डिस्कस द स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी अगेन। देवाश्री, मर्ज सॉर्ट एंड क्विक सॉर्ट बोथ ऑफ देम आर रिकर्सिव एल्गोरिथम्स, यू हैव टू यूज रिकर्जन बोथ इन मर्ज सॉर्ट एंड क्विक सॉर्ट। यस देवाश्री, इन दैट केस ऑल्सो स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ विल बी सेम। स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ सेज कि अगर आपका स्पेस इंक्रीज होगा तो टाइम डिक्रीज होगा, या फिर टाइम इंक्रीज होगा तो स्पेस डिक्रीज होगा। सो दिस इज स्पेस टाइम ट्रेड ऑफ, कि आपको स्पेस और टाइम के बीच में ट्रेड ऑफ करना पड़ता है। ट्रेड ऑफ मतलब जैसे एक व्यापारी होता है, व्यापारी ट्रेड ऑफ करता है, ट्रेड करता है, उसी तरीके से दिस इज अ ट्रेड ऑफ, कि दोनों के बीच में ट्रेड ऑफ रहेगा। इज इट क्लियर? सो आई थिंक इट इज़ ऑलरेडी 8 AM टुडे, तो आज हमने क्विक सॉर्ट एल्गोरिथम को कवर किया है। तो इन द नेक्स्ट क्लास, आज हमारे पास इवनिंग में भी क्लास होगी, आई टेक द इवनिंग क्लास आई थिंक। कल आपका शायद ऑपरेटिंग सिस्टम सब्जेक्ट फिनिश हो गया है, तो बिकॉज आपका ऑपरेटिंग सिस्टम फिनिश हो गया होगा कल का, तो इस वजह से आज इवनिंग की क्लास भी मेरी रहेगी। ठीक है, तो विल मीट इन द इवनिंग टुडे, और जैसे भी रहेगा विल गेट अपडेट ऑन व्हाट्सएप। आई होप दैट यू एन्जॉय टुडे सेशन, इट इज़ ऑलरेडी 8 AM, सम ऑफ द स्टूडेंट्स हैव टू गो टू ऑफिस और कॉलेज, so we'll meet in the evening. Have a nice day to all of you, and God bless you. If you have any doubts, you can ask me now, or I'll just turn off this live streaming. Okay, all of you have a great day. Have a nice day.